5,400 कुछ ज्यादा है, ज्यादा है। ज्यादा नहीं, घंटा है। एक बार सही था, वो कहीं भी जाएंगे। हाँ हाँ। सुना हम यहाँ डिवाइस है। वो सीधा पूछी ना करता बिला तो मम्मी मजाक कहते 10,000 तुम मान लेकर सही इतना बिला हुआ। रीडिंग में 10,000 आदेश तो मुझे पता नहीं का एक रीडिंग कितना रुपया होता है, वो बहुत हो गए फिर। हाँ बैग में अलार्म लगाई थे। वहाँ जो सीओ बता रहा था। हाँ। वहाँ पर करे
वही थी वगैरह। दो हजार बचे फिर। अब 2000 देगा पड़ेगा। तो बनाएगा अगर चले रेंज में जाओ करो। अब बताओ कब नहीं कौन नहीं बता।